तो ये होता है जब आप किसी ठेकेदार के हवाले करते हैं घर को, ठेकेदार तो मैं नहीं कहूँगा, मजदूर के हवाले कर दें, और वो आपको कहता है ना कि कुछ नहीं होता है सर। तो कुछ नहीं होता है वाला निज़ाम फिर ये होता है कि कॉलम के अंदर वो ये चीज़ें फिट करते हैं। देखिए प्लम्बिंग के जो पाइप्स जा रहे हैं वो इसने कॉलम के अंदर दे दिए माशाल्लाह। तो ठीक है, कुछ नहीं होता है। 4-5 बंदे अगर गिर जाए और मर जाए तो कुछ नहीं होता है। क्या इतनी बड़ी आबादी है, 4-5 बंदे कम हो जाएगी, कुछ नहीं होता है।